अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू अनदर व्लॉग। और मैं आज उज़ैर के घर आया हुआ हूँ और सर्दी भी बहुत है, मुझे सूप पीने का दिल चाह रहा था। तो उज़ैर से मैंने पूछा सूप अच्छा कहाँ मिलता है, तो उसने बताया है कोई सूप फेमस है। बताओ, आप बताओ कौन सा फेमस है भाई बिलाल भाई कराची ने का। आज सूप की फरमाइश की तो मैंने कहा बिल्कुल बिलाल भाई एवर रेडी। तो डॉर्बन मॉल हैदरी की बैक साइड बोरी अंकल अल हुसैनी चिकन सेंटर के नाम से बड़ा मशहूर सूप है। तो हमने सोचा कि मौसम की मुनासबत के हिसाब से, क्योंकि टेम्परेचर भी कराची का काफ़ी तेज़ हो रहा है, तो सूप इंजॉय किया जाए। सो वी आर गोइंग, सूप पीने जा रहे हैं। और मैं फर्स्ट टाइम पीऊँगा बोरी बिलाल का तो सूप, फर्स्ट टाइम पी रहे हैं, फर्स्ट मैं टाइम। पहले ट्राई कर चुका हूँ। तो आई होप अच्छा हो। इंशाल्लाह सूप बहुत तो अच्छा आपको होगा। भी हम दिखाते हैं सूप कैसा होगा। अंडे वाला खिलाते, अंडे का अंडे, पापड़ी पाप। एंड बहुत सारे सॉसेस। तो वहीं मिलते हैं। फाइनली हमारा सूप आ चुका है और उधर भाई टेस्ट करके बता रहे हैं। और मैं मजबूर हूँ, मैं टेस्ट करके नहीं बता सकती क्योंकि एक हाथ पे कैमरा है। उज़ैर भाई टेस्ट में मगन है माशाल्लाह। सूप इतना ज़बरदस्त और वीआईपी है। सॉसेस के बारे में बताया बिलाल भाई क्या। ज़बरदस्त। बोरी एंगल जिंदाबाद। अल हुसैनी चिकन सेंटर के नाम से ये शॉप मौजूद है डॉल्मेन मॉल है की बैक साइड पे। और बहुत ज़बरदस्त सूप है, पापड़ी भी है, अंडे भी हैं और ज़बरदस्त मज़ा आ रहा है इसके अंदर। और अभी हमने यहाँ से जो है वो अंडे वाले 2 सूप लिए हैं, एक मेरे पास है, एक बिलाल भाई के पास है। बिलाल भाई अभी हाथ में पकड़े हुए, इन्होंने अभी तक एक चमचा भी नहीं लिया है कि मैं ये वीडियो बनाने में मसरूफ़ हैं। तो अब थोड़ी देर में बिलाल भाई भी आपको रिव्यूज़ देंगे कि नहीं बस ये उज़ैर भाई ने दे दे, बस बात करते हैं यहाँ पर। सूप बहुत औसम है, आप लोग ज़रूर आएँ और ज़रूर ट्राई करें आकर। फैमिलीज़ को भी लेके आए, ये सब गाड़ी में बैठे हैं, फैमिलीज़ को लेकर और सूप पी रहे। और कुछ बोलना उधर भाई? तो मैं सूप पी लूँ फिर बाद में बात करूँगा। अल्लाह हाफिज़, अपना ख्याल रखेगा।